दो में आप तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम और उम्मीद करता हूँ तमाम भाई खैरियत से होंगे। तमाम भाइयों के लिए न्यू अपडेट लेके आया हूँ होलैक्स के बारे में। जो इसम में जिन लोगों के पैसे रुके हुए हैं, ठीक है, वो पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं होलैक्स में। तो बहुत सिंपल सा तरीका है, आपने ये देख लें, उन्होंने लिखा 11 तारीख तक आपके पास टाइम है, ठीक है। तो 11 तारीख से पहले पहले अपना जो भी इसम के पैसे हैं ना वो होलैक्स में करवा के 11 तारीख के बाद आप विड्रॉ करवा सकते हैं। वो जिस जिस भाई ने करवाना है, इसम से पैसे निकलवाने हैं, वो रब्ता कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप ग्रुप है, तो हम इसी चैनल के नीचे हम अपना व्हाट्सअप ग्रुप को लगा देते हैं। वो ग्रुप ज्वाइन करके जो भी दोस्त इसम से पैसे निकलवाना चाहते हैं वो हमसे रब्ता करें, इंशाल्लाह उनके पैसे निकलवा के तो उनकी आईडियो में इस होलैक्स की आईडियो में हम ट्रांसफ़र कर देंगे सबके, ठीक है। जब 11 तारीख के बाद विंड्रा ओपन होगा तो सब दोस्त अपने विंड्रा लगवा सकेंगे। बहुत सिंपल से ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देख लें। ये मैंने कल विंड्रा करवाया था, मेरा कुछ डॉलर थे इस सम में, तो फिर वो मैंने वेरीफाई अपना अकाउंट करवा के, तो ये देख लें मैंने अपना सारा इसम के डॉलर होलैक्स में करवा लिए हैं। बहुत सिंपल सी तरीका है। जो दोस्त अपना इसम से पैसे निकलवाना चाहते हैं वो अपने पैसे निकलवा सकता है। ये देख लें मैंने कल ये मैं आपको चेक करवा दें, ये देख $100 मैंने डिपॉजिट करवाया था। तो ये सारे जो इसम के पैसे थे और डॉलर थे वो हमने कन्वर्ट करवा के होलैक्स में करवा लिया, ठीक है। जो दोस्त अपना इसम से विड्रॉ करवाना चाहता है वो जल्द से जल्द रब्ता करें। हम अपना ग्रुप का लिंक दिखा देते हैं व्हाट्सएप का, तो वहाँ पर रब्ता करें। इंशाल्लाह उनको तफसील से समझाएंगे किस तरह हम ये विड्रॉ इसम से पैसे निकलवा के और आपको हम आईडी में सेंड कर देंगे सबके, तो सब वो अपने अपने ना फिर विड्रॉ करवा लें 11 तारीख के बाद, ठीक है।